अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अर्शदीन ओलंपियन जैवलिन थ्रोवर। पाकिस्तान की 17वीं यौम आज़ादी के मौके पर मैं अपनी पूरी कौम से अपील करता हूँ कि हम पाकिस्तानी इस दिन एक कौम बनकर इस बात का तहैया करें कि हम एक हैं। जिस तरह 8 अगस्त को पेरिस ओलंपिक्स में नेज़े में गोल्ड मेडल जीतने के मौके पर न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में मुकीम पाकिस्तानियों में एक खुशी की लहर देखी गई। तो मैं चाहता हूँ आप एक बार फिर मेरा साथ दें और जिस तरह मैं 14 अगस्त के लिए अपने तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स की प्रोफाइल पिक्चर बदलकर इस कैंपेन का आगाज़ कर रहा हूँ, तो आप सब भी मेरा साथ दें